Today's session, we had a session on 17th of April. Yatman Zat says, detailed introduction was Yatman. Some people have joined after that. Can you all please mute your mic? Can you please mute your mics? So I was saying that we had an introductory session on 17th April, but after that, there are some people who have joined after that. So I'm going to give a brief introduction for all of them. We call him Master G out of affection and respect. His name is Mr. M.K. Raina. He will be our teacher here. He has been teaching Kashmiri since 1996, and he has done a lot of work over developing a written Kashmiri language. There are very few people in our community who actually know how to read and write. So he is one of those people, and he has dedicated his whole time after retirement over developing this language. He has created Kashmiri software, which is called Akruti Arinimal. So that's a big contribution in this technological world. We also have Mrs. Karuna Raina as our teacher, who will be teaching in the class, which is in the morning for a different time zone. It's night time at this time on the other side of the world. She is a retired Kashmiri teacher. She was teaching this language in Allahabad University, and at present she is in New Zealand. Then we have Mrs. Shivani Bandhar. She is the convener of this whole thing. She is just a minute, there is a message that disturbed me. She is giving all the support, technical support to Master G, and coordinating with him for all the minor details. Then in our group, we have volunteers. We have Madhu Raina, who was a corporate worker for 16 years. And presently she is following her passion. She is doing wellness. She is working as wellness coach, yoga coach. Then we have Mr. Kuldeep Dhar. He is from our first batch, online batch. He was a student there. He already knows Kashmiri, but he learned how to read and write Kashmiri using Roman, Nastaliq, and Devanagari script. So he has been nice to join us to help this ongoing process, help us with this. I say thank you to everyone, all the people who are showing interest in learning this language. So welcome everyone. Now, we also have Mr. Sridhar, who is from the previous batch. Mr. Sridhar, are you able to join in? Present here. Yes. Yeah. Hello, Mr. Sridhar. Okay. Can you tell us something about yourself, from where you are and why you learned Kashmiri? Yeah, I am from Bangalore, Karnataka, a non-Kashmiri. And I am interested in almost all languages, whatever possible I have learned also. And while doing my Sharda course there in Core Sharda group, I was introduced to Shivani Bhan. And she told me that it's an opportunity for you to learn. And immediately I joined the class because I am already a retired person.
and I don't have much work. Okay, but it's a good thing that I have learned Kashmiri up to some extent, but not like regular Kashmiris, because I'm a non-Kashmiri. But even then, I studied somehow, and I'm going to study, I'm continuing my studies. I want to talk to Kashmiris at least in Kashmir. Oh, very nice. That is my intention also. And let me see what happens. You're an inspiration for all of us, for all the Kashmiris who think that it's no use learning Kashmiri. Yeah. Can you please read some shloka for us? Yeah, I came for that purpose. Yes. First, I salute Sri Mahaganapate, who is the Lord of Education. And then, of course, Sharda Mata, she herself is education. And I salute my Guruji, Raina Sahab, and start with the Sharda Stotra. Ankusham Chakshasutran Chapasha Pustakadharinim Muktaharai Samayuktam Devim Dhyaye Chaturbhujam Sitena darpanabhena vastrena paribhushitam sustanim vedityantam chandrarthakrutashekharam jatakalapa sanyuktam purnachandra nibhananam vilochanim mahadevim swarnanupuradharinim कटकैः स्वर्णरत्नाक्षैः महावदयभूषिताम् केयूरैर्मेखलाद्यैश्च द्योतयन्तीं जगत्त्रयम् सुभाषितां सुधाकान्तां भारतीं प्रणमाम्यहम् शब्दब्रह्ममयीं ध्यायेत् ध्यानकामः समाहितः बालार्कायुत तेजसाम् त्रिनयनाम् रक्ताम्बरोल्हासिनीम् नानालंकृत राजमानवपुषीम् बालेन्दुराजशेखराम् हस्तैरिक्षुधनुश्रणीम् सुमशरम् पाशम् दाभिप्रतीम् श्रीचक्रस्थित सुन्दरीम् त्रिजगताम् आधारभूताम् स्मरेत् आधारभूतां स्मरेत् आधारभूतां स्मरेत् आधारभूतां स्मरेत् नमो नमः. Thank you very much, Sridharji. You sing in such a beautiful voice. God will surely shower their blessings on us. Thank you very much for giving us a good start. Thanks for coming. Thanks for taking out time. Now over to you, Masterji. Okay. Now welcome everybody. I'll share my document with you. Can you all see this? Yes, sir. This is course of Samanbal. This is a joint venture between Project Zaan of Mumbai and Kashmir as it is of Singapore. So our slogan is Samit Karao Athavas. Yane milenge to handshake karenge. I will read a lalabak. Akui Oka. Yes, who dear? अकुई ओंकार युस नाभि धरे कुंभ ब्रह्मांड सुम गरे अक्सुई मंथर सतस करे तस्सास मंथर क्या करे ही इन हूज नेवल कॉन्स्टेंटली अबाइड्स नन अदर देन द वन ओंकार हु बिल्ड्स अ ब्रिज बिटवीन हिज ओन एंड कॉस्मिक कॉन्शियसनेस बाय मेकिंग माइंड वन विद दिस माइटी स्पेल व्हाट नीड हैज ही फॉर अ थाउजेंड अदर स्पेल्स. So with that, we start our class today. आज का क्लास थोड़ा टाइम पहले इंट्रोडक्शन में ज़्यादा हो गया, तो मेरे ख्याल में आधा घंटा और चलेगा, मतलब
एक घंटा और चलेगा. लेट एवरीबडी बी कंफर्टेबल. नाउ वी गो टू हिंदी वर्णमाला फर्स्ट. आप जो भी हिंदी वर्णमाला समझते हैं दे कैन पिक फ्रॉम हिंदी, और नहीं समझते हैं दे कैन पिक फ्रॉम रोमन. हम दोनों साथ साथ में पढ़ाएंगे. हु इज देयर टू रीड दिस हिंदी वर्णमाला आ आ ई ई? इज देयर एनीबडी हु कैन रीड दिस? आई कैन रीड. सर कैन आई रीड? यस प्लीज. आई कैन रीड. अ आई कैन रीड. यस. ई उ ऊ रे ए आई ओ अं और आहा. गुड. आहा जो है वो रेड में दिखाया गया है बिकॉज आहा हैज नो स्पेस इन कश्मीरी लैंग्वेज. सो दिस इज नॉट यूज्ड इन कश्मीरी. नाउ इसका इक्वलेंट रोमन, लेट मी टेल यू, अ के बदले में इज अ, ए इन प्लेस ऑफ अ. देन यू कैन सी अनदर ए विद अ पेग अबव. द पेग इज स्लांटिंग फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. When the peg slants from left to right, it is a long awaz. Long awaz means long sound. Ah. Wherever you see this peg sloping from left to right, awaz lambi hogi. Or jahan sloping from right to left, awaz choti hogi. Now if we come to I, I is awaz choti hai, so you will see this peg jo par dandi hai, it slopes from right to left. This is I. And here the peg slows from left to right. It is E, lambi awaz hai. The same with U. This is U. This is U. We don't have R here. This is A. E ke upar lambi awaz ki dandi hai. This is A. This is I. A combination of A and E is I. This is O. अगेन ये लंबी डंडी ऊपर है स्लोपिंग फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. ओ देन दिस इज आओ, ए यू आओ. देन दिस इज नॉर्मल एन. इज दैट ओके? इज दैट ओके विद एवरीबडी? यस मास्टर. यस सर. नाउ दीज आर द मात्रास ऑफ हिंदी. दिस एवरीबडी जो हिंदी पढ़ता है उसको ये सब मालूम है, उसको फिर से पढ़ाने की जरूरत नहीं है. ओनली ये है कि जो रोमन नहीं पढ़ते हैं उन्होंने ये मात्राएं जो एडिशनल इसमें है वो नहीं समझी है अभी तक, उनको समझना पड़ेगा. एट द एंड ऑफ दिस लेसन यू विल गेट दिस पीडीएफ डॉक्यूमेंट ऑन योर ग्रुप. यू कैन डाउनलोड इट और इसका एक यू कैन प्रिंट इट आउट, टेक अ प्रिंट आउट एंड मेंटेन अ फाइल. और इसमें जो हम पढ़ाते हैं जहां भी वर्बल साउंड होगी, वॉइस होगी, वो वॉइस भी आपको रिकॉर्डेड मिलेगी. नाउ हिंदी अल्फाबेट कॉन्सोनेंट्स. देयर आर नो एस्पिरेटेड सोनेंट्स ब्लेंडेड विद साउंड एच इन कश्मीरी लैंग्वेज. ये जो छह दिए हुए हैं, दीज सिक्स आर नॉट देयर इन कश्मीरी लैंग्वेज. द फर्स्ट इज घ, ज, ड, the and b. So Roman mein this will be gh, we don't need it. This will be jh, we don't need it. This will be dh. D ki awaz agar niche dot hai to d ki awaz hai. D, we don't need it. This is dh. D ke niche dot nahi hai. This is the. The, we don't need it. And bh is b, we don't need it in Kashmiri language. These six consonants we don't need in Kashmiri language. Is that okay? Is that yes, okay? Sir. Okay? Yes, sir. Yes. अब एक मिसाल मैं आपको देता हूँ. Suppose you write भगवान in हिंदी, you will write बड़ा भ ग व आन. और इंग्लिश में अगर उसको लिखेंगे तो बी एच ए जी डब्ल्यू ए एन. बट इन कश्मीरी यू कैन राइट बी ए जी डब्ल्यू ए एन or b g v a n. You don't need to write bada b ya bh, but if you write bada b and bh, that also will be correct. That will not be wrong. Okay. Now we come here. Who will read this hindi? Go. Yes. Go go go. न. तो ये रेड में जो है, ये रेड में घ और न
ये कश्मीरी लैंग्वेज में नहीं है, इसलिए इसको रेड में रखा गया है। देन वी हैव, इसका इक्वलेंट है रोमन में, के फॉर क, के एच फॉर ख, जी फॉर ग, जी एच फॉर घ, वी डोंट नीड इट। देन वी कम हियर, च छ ज झ ञ, सी एच फॉर च, सी एच एच फॉर छ, जे फॉर ज, जे एच फॉर झ, वी डोंट हैव ञ, वी डोंट यूज दिस जे एच इन कश्मीरी। देन वी कम हियर, ट, ट, ठ, ड, ढ, न। नाउ टी के नीचे डॉट है, दिस इज फॉर ट, टी के नीचे डॉट और एच है, दिस इज फॉर ठ, डी के नीचे डॉट है, दिस इज फॉर ड, डी के नीचे डॉट है प्लस एच इज ढ एंड न, वी डोंट हैव दिस न हियर एंड वी डोंट यूज दिस डी एच हियर इन कश्मीरी। आप समझ रहे हैं? किसी को समझ में नहीं आता हो तो हाथ खड़ा करके बता दीजिए। ओके ओके मास्टर। तो थ द ध न ई, हाँ यस सर, जो पहले स्लाइड पे जो पहले साइड पे जो ट और ड था, दूसरा पार्ट आप मुझे कुछ सुनाई नहीं दिया जो आपने बोला। ट ठ ड ढ न, अगर रोमन में आप पढ़ेंगे तो ट के अगेंस्ट है टी और नीचे डॉट है, और ठ के लिए टी के नीचे डॉट और एच है, ड के लिए डी के नीचे डॉट है, एंड दिस वी डोंट यूज इन कश्मीरी। ओके ओके गुड। जिसको समझ में नहीं आता हो वो तुरंत बता देवे, क्योंकि एक बार हम अल्फाबेट से निकल जाएंगे देन इट विल बी वेरी डिफिकल्ट टू कम हियर अगेन एंड एक्सप्लेन। ओके देन त थ द ध न, ये हमने भी बता दिया शायद, टी फॉर त, टी एच फॉर थ, डी फॉर द, डी एच फॉर द, वी डोंट यूज इट, एंड एन फॉर न इज देयर। प फ ब भ म, P for P, PH for P, B for B, BH for B, we don't use it, M for M. Y, R, L, V, Y for Y, R for R, L for L, V for V. हम V के साथ साथ कभी कभी W भी यूज करते हैं। Sir, I have a question. Yes. Sir, as you said that we don't use these words like bh, bh. Jay. So, does that mean ki we don't use it while even speaking? You don't use it while speaking, yes. Isliye hum ghar ko ghar bolte hain Kashmiri mein. Achha, okay sir. But then sir, bartan ko bhogun, jaise bhogun bolte hain. Or there is a surname bhan. So, these two do have bh in them. बान चूंकि सरनेम तो आप यूज कर सकते हैं, बट अदरवाइज यू कैन ऑल्सो राइट बी एन। अगर आप पहले यहाँ थे तो मैंने एक लेडी से पूछा था व्हाई डू यू राइट डी आर दर, उसने कहा हम पहले से ऐसा, बिकॉज दैट इज द एक्चुअल कश्मीरी प्रोनाउंसिएशन, व्हेन यू यू डी एच ए आर दैट इज फ्रॉम हिंदी। ओके ओके यू कैन यूज, उसमें प्रॉब्लम नहीं है, दैट विल नॉट बी रॉन्ग। लेकिन जब आप कश्मीरी सिखाएंगे तो आपको कश्मीरी वोकैबुलरी सिखाएंगे जिसमें क्या है और क्या नहीं है, लेकिन जो आप हिंदी संस्कृत से लाते हैं, व्हाट यू गेट फ्रॉम हिंदी एंड संस्कृत और व्हाट यू गेट फ्रॉम पर्शियन एंड अरबिक, दैट यू कैन राइट लाइक दैट आल्सो, जैसा उस लैंग्वेज में है, बट यहाँ आप उसको चेंज कर भी लिख सकते हैं, दोनों विल बी करेक्ट। ओके थैंक यू सर। ओके देन दिस इज शश स ह, श के बदले एस एच, this sh we don't use, this sh we use in Sanskrit, posh agar likhna ho posh to po ye sh, but in Kashmiri we use this sh, s for s and h for h, kh we don't have kh in Kashmiri, we have tr tr in Kashmiri, we don't have gh in Kashmiri। agar hame jani likhna ho to we'll write आधा ग य आ न ई। ओके ओके एनी क्वेश्चन? नो। देन वी हैव लिखना हो तो यस क्षमा, वी हैव टू राइट क्षमा, क्षमा इन इन कश्मीरी।
In Kashmiri, you can write kh ma a because you got it from Sanskrit, or you can write kh or ऊपर जो ए की डंडी लगेगी वो टेढ़ी होगी जो हम आपको बाद में बताएंगे म एंड आ खेमा बोथ आर करेक्ट और इंग्लिश में रोमन में लिखेंगे तो के एच ई एम ए ओके ओके सर नाउ इट कम टू दिस थोड़ा टीडियस थिंग है ये दीज आर सिक्स वॉवल्स व्हिच हैव बीन इंट्रोड्यूस्ड इन कश्मीरी लैंग्वेज They represent the peculiar sounds of Kashmiri language. ये sounds दूसरे languages में नहीं हैं. इसीलिए इसमें हमें देवनागरी में या किसी भी अभिशारदा में भी हमने किया है और रोमन में भी हमने 6 additional vowel दिए हैं. The first is a, a के ऊपर चंद्र है. We call it a. Can you say a? And the word for this will be uch. If you say uch, this a is there. And master Roman. Can I ask? Sorry, Master Ji. Can I ask? Yes. A different from that. What? नहीं सुना नहीं हमने. आप फिर से बताएंगे? जो पहला वोवल है हिंदी का अ अ ई जो कहते हैं तो अ से अनार में और इस वाले अ में क्या फर्क है वो अनार है ये उच है उच दिस इज नॉट अच अगर अच लिखना हो तो वो अ सही है अगर उच लिखना हो तो ये अ सही है थैंक यू डू यू गेट इट यस आई डू ओके आई गेट इट हाउस फ्लाई को मच बोलेंगे अगर ये ऊपर अर्धचंद्र नहीं हो तो इट विल बी मच नॉट मच ये सिक्स पिक्यूलियर साउंड जो है दीज आर ओनली इन कश्मीरी लैंग्वेज इसके लिए एडिशनल वॉवल्स बनाए गए हैं क्योंकि दूसरी लैंग्वेज में ये साउंड्स नहीं है देन सेकंड इज आ आ के ऊपर चंद्र वी कॉल इट अ मर्ज आप बोलिए मर्ज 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 ऊपर चंद्र एंड ज एंड रोमन में इट विल बी एम ए के ऊपर दो डॉट एंड जे सो दिस विल बी दीज टू विल बी दिस अच एंड मर्ज दीज विल बी अवर रूट वर्ड्स टू अंडरस्टैंड दीज वॉवल्स ओके गेट इट Whenever we come to this vowel, you will have to remember merj. And when we come to this vowel, you will have to remember uch. जो हमने राइम पढ़ने के लिए दी थी उस राइम में यही था अगर आप पढ़ना सीख गई हो नहीं सीखे हो तो आप उसको प्रैक्टिस कर लीजिए क्योंकि उसमें ये 6 के 6 साउंड्स हैं अगर आप एक बार उसकी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन बोलकर गाएंगे तो आपको ये 6 के 6 वॉवल्स डायक्रिटिकल मार्क समझ में आएंगे सर क्या मेरा जो सामन जो हम बोलते हैं कश्मीरी में सर उसमें क्या चौके नीचे डॉट होता है सर अभी तो आए नहीं हम उसमें अभी हम पहले जो वॉवल्स हैं सामन जो है वो कॉन्सोनेंट है जब हम कॉन्सोनेंट पर आएंगे तो हम आपको बताएंगे अभी हम वॉवल्स कर रहे हैं 6 वॉवल्स 6 स्पेशल वॉवल्स फॉर कश्मीरी लैंग्वेज जिसको ये 6 स्पेशल वॉवल्स समझ में आता है ही और शी कैन स्पीक परफेक्ट कश्मीरी ठीक है जब जब कोई नॉन कश्मीरी कश्मीरी बोलता है हम उसको पकड़ते कैसे हैं बिकॉज दीज 6 वॉवल्स ही कैन नॉट प्रोनाउंस करेक्टली ओके सर Then we come to third one, A के नीचे चंद्र है This is A. अब A कहां यूज होता है B, C. B, C, C, T, B. You and me, me and you. जरा बोलेंगे आप C, C, T, B? C, T, B, B, T, C. Good. B, C, C, T, B, B, C, C, T, B. So that is जो इसके नीचे ये अर्धचंद्र है This sound is A. B, C. Okay? और इसके लिए रोमन का इक्वलन जो है यू के ऊपर कैप है बी और यू के ऊपर कैप विल बिकम ब ओके ओके देन दिस फोर्थ वन दिस इज द मोस्ट डिफिकल्ट और इसके बहुत कम वर्ड्स हैं अ के नीचे दो चंद्र हैं दिस इज
एंड और इसका वर्ड कहाँ आएगा, तूर, कोल्ड, और से तूर, तो तूर कैसे लिखेंगे, त त के नीचे दो अर्ध चंद्र और र, रोमन में टी और यू के ऊपर दो डॉट एंड आर, तूर, ओके, दिस इज नॉट ए, आप ऊपर की डंडी जो देखेंगे उसमें बैंड मिनट मारा ये तो ये सी अ वन वन है तूर तो एक बार रिपीट से क्वेश्चन पर ये इन रोमन इसमें से कौन सी लिखा दिस वन या दिस वन आ तूर अगर लिखो ना टी यू के ऊपर दो डॉट एंड आर इस तूर अगर ए के ऊपर दो डॉट है अगर टी इसके आगे और आर इसके पीछे लगा इट विल बिकम तर दिस विल बिकम तर दिस विल बिकम तूर ओके यस थैंक यू ओके तो तर तूर आल्सो इज अ रूट वर्ड जो आपको याद रखना पड़ेगा देन वी कम टू ए ए के ऊपर एक सर्पा आकार की एक बैंड डंडी है दिस इज शॉर्टर आवाज जैसा हम बोलते हैं रेल लेकिन अगर र के ऊपर ये सर्प आकार की डंडी बनाएंगे बैंड जो है डंडी वो बनाएंगे और ल लिखेंगे दिस विल नॉट बी रेल दिस विल बी रेल रेल वे रियल रेल नहीं होगा ये रेल क्योंकि रेल में ये ऊपर की डंडी बराबर आ गई जैसे हिंदी में है इसमें ऊपर ये बैंड है तो दिस विल बिकम रेल अगर के ऊपर ऐसा बनाए ह लिखेंगे तो बिकम ते व और उसके ऊपर ये बनाएंगे और ह लिखेंगे तो बिकम वे नॉट ते नॉट वे ते वे यानी ए की आवाज छोटी है सो इसका रोमन इक्वलेंट है ई के ऊपर एक छोटे प्रकार आकार की डंडी है टी ई एच विल बिकम ते वी ई एच विल बिकम वे ओके Is that okay? Yes. Okay. Then we come to O. इसमें भी ऐसा ही ऊपर एक बेंट है सर्पाकार की डंडी है This is O, short O, like को को Okay. मोर अगर ये short, अगर ये डंडी ऐसी नहीं होती सीधी होती हिंदी जैसी तो would call it मोर मोर or मोर लेकिन अगर ये डंडी है तो we'll call it मोर मोर Okay. एंड इन रोमन ओ ओ के ऊपर ये वाली छोटे आकार की डंडी है कितने बज गए इज दैट ओके इज दैट क्लियर मैम सॉरी यस सर यू सी अ ए छु तो ओ छु इसका स्पेलिंग व्हेन वर्ड का कैसे लिखेंगे इसका ते टी ई एच ते ना देवनागरी में देवनागरी में त ए ह ते ए जो है वो बेंड करना है ऊपर ते ते मीन ईगो ते मतलब ईगो हाँ चुनाव ना हम शो बड़े ते अच्छा यानी हम शो बड़े ईगो हम शो फिगरी कहाँ खासन बे नेक्स्ट यूज़ चीज़ दैट क्या चुवा दैट इज That is O, Ko. Ko. O, H, Ko. Ko means mountain. Ko, O, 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 used to, okay, it's been Ko, O, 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 jo upar ki dandi hai, wo band hai, and H will become Ko. Ko means mountain. Yam satan Ko lekho mara tanda, aisi matra hi. Anji, matra chi isi bana wahi hai, kaji. अगर आप ऐसी मात्रा नहीं बनाएंगे अगर आप सीधी मात्रा बनाएं दैट विल बिकम को एंड वी डोंट से को फॉर माउंटेन वी से को इज दैट क्लियर ना अगर आप में से किसी को याद होगा जो हमने राइम बताया था रन गई मालून आपने याद रन गई मालून I have a doubt. Yes. Sir, you said that the word ko, it is written with this alphabet.
But sir, as per I know that ko is a word of Persian origin. But sir, is it possible that we use Persian or Sanskrit derived words with these alphabets as well? नहीं मैं समझा नहीं फिर से बताएं सर मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आपने बोला कि इन अल्फाबेट ये ओ को यूज करते हुए इस ओ को यूज करते हुए हम कोह लिखते हैं बट सर कोह जो है वो तो एक पर्शियन ओरिजिन का वर्ड ये हु इज डूइंग दिस मृणाल ने ये क्यों हो रहा है ये मुझे लगा आप कर रहे हैं ये कौन कर रहा है स्क्रीन को स्क्रॉल नॉट शेयर्ड विद एनीबॉडी सो दे शुड नॉट बी एबल टू डू इट नहीं हमारी तरफ से कोई नहीं कर रहा है लग रहा है मुझे चले चले सुचित का की मैं सो सो दबे मजमारा से किया नहीं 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 कोई कर रहा है क्या मैंने शेयर तो शायद मैंने वो उसको शायद यस कर दिया हमारा ये तो कोई 8D33 सारण्या बट दिखा रहा है यहाँ पे अच्छा कोई बात नहीं आप को के बारे में फिर से बताइए मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ बताइए आपने बोला कि हम इस वाले ओ को यूज करते हैं फॉर राइटिंग को बट सर ये तो इट इज स्पेसिफिक फॉर द कश्मीरी वर्ड्स ना तो सर ओ को जो है दैट इज फॉर पर्शियन ओरिजिन पर्शियन में कैसा है क्या है वर्ड मतलब कोह जो है वो तो एक पर्शियन वर्ड है ये डेराइव्ड वर्ड है दिस इज नॉट अ नेटिव वर्ड तो सर हम नेटिव नॉन नेटिव वर्ड्स के लिए इन अल्फाबेट्स को यूज कर सकते हैं आप मुझे बताएंगे पर्शियन इसका वर्ड क्या है सर कोह यूज कोह लाइक कोहेनूर हां तो सर दैट इज कोह यस सर ईफ वाव हे वो ओ उसमें पूरा है को यस सर काफ वाव एंड हे हां तो उसको कीफ वाव पूरी आवाज है हम उसको शॉर्ट पढ़ते हैं क्योंकि नस्तालीक में अभी आप देखेंगे डू यू नो एनीथिंग अबाउट नस्तालीक यस आई हैव लर्नड आई हैव ट्राइड लर्निंग कश्मीरी नस्तालीक एज़ वेल ओके ओके उसमें ये शॉर्ट लिखने के लिए इंट्रोड्यूस किया गया है वॉवल अदरवाइज और अगर वो वॉवल इंट्रोड्यूस नहीं उसमें नहीं हो तो वी विल रीड इट को नॉट को Okay. Then we come here. Additional consonants called affricative in Kashmiri alphabet. Teen additional hain, jo isme aate hain. First ch ke niche dot hai. It becomes ch for salmon. And English Roman mein iska hai TS. A combination of TS. Becomes ch. Salmon. Ch ke niche dot hai. This becomes ch. पर पस या पुस पुस मीन्स गेस्ट तो रोमन में इसकी कॉम्बिनेशन है टी एस एच सर यस सर ये छन्मत में भी यूज होता है हाँ यस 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 देन ज है ज जी के नीचे डॉट है पजर या पुज वहां यूज होता है और ये जड़ तो रोमन में है ही है यानी रोमन में यहां यही दो आते हैं और ये जेड ऑलरेडी है ओके इज दैट क्लियर सर जेड का वर्ड आपने वर्ड क्या बोला जेड का मैंने पजर पी ए जेड ए आर पजर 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 ओके सर उसका मतलब क्या होता है पजर मींस ट्रूथ ट्रू ओके सर सर यूज पोस्टनल या कने स्पोर्ट्स हां उसके ऊपर हिंदी वाला आ उसके ऊपर जो टेढ़ा टेढ़ी लकीर है वो डालना है हाँ बिकॉज इट इज ये वाला बिकॉज दिस इज नॉट पोस्ट दिस इज पुट्स आवाज ओ की आवाज शॉर्ट है ओके सर आप वो सेकंड अफ्रिकेटिव कंसोनेंट फिर से प्रोनाउंस कर सकते हैं एक मिनट हां जी वो सेकंड कंसोनेंट छ छ छ ओके पोस्ट पास थैंक यू ये भी क्या नाम आया था इसमें इसके साथ जो छेड़ रहा था ये सुचि रामा कौन है मरानी जरा देखिए ये महाराज इमारत से लॉकआउट लड़का बोले क्या कर रहा उसके साथ तो कोई होना चाहिए मुझे लगता है कि ही इज प्लेइंग विद इट हाँ उनको रिमूव करना पड़ेगा क्योंकि काफी देर से परेशान कर रहे हैं सर आपने वो एनोटेट का ऑप्शन ऑन रखा है
पार्टिसिपेंट्स के लिए, तो शायद उसके लिए क्या अब उनको निकाल दिया, वो काफी देर से परेशान कर रहे हैं। मास्टर जी आप उस वर्ड का एग्जांपल बताएंगे प्लीज, जो आपने एडिशनल वॉवल्स में आपने बताया था अच अनिता जी, आगे सैकड़ों एग्जांपल्स आएंगे, ये खाली आपके समझने के लिए है। जो वर्ड्स हैं वो आपको सुनने पड़ेंगे, लिखने पड़ेंगे, बोलने पड़ेंगे, रिकॉर्ड करने पड़ेंगे, इतने वर्ड्स आगे आएंगे। जब हम आगे चलेंगे तो आपको उनकी पूरी व्याख्या बताई जाएगी। अभी अगर आपको, आप किसका अभी चाहते हैं? मैं सिर्फ उसका चाह रही थी, अ के नीचे जो मात्रा है या यू के ऊपर जो टोपी है ये। हाँ जी, ब, स, रुक, रुक मीन्स लाइन, थैंक यू, टुक मीन्स दौड़। थैंक यू। जब रुक लिखते हैं तो र के नीचे बस चांद की ये दो डंडी लगाएं, एक एक एक, रुक लिखेंगे तो एक, रुख लिखेंगे तो दो, चांद। ओके, तो जो हम लिखते हैं उसमें पूरा अ नहीं लगाएंगे, अ नहीं लगाएंगे पूरा। किसमें बुक्स के नीचे अ तो निकल जाएगा ना, अ तो खाली समझाने के लिए है, अ नहीं लिखना है, ब के नीचे चंद्र बनाना है बस। हाँ यस, या दो चंद्र बनाने, या ऊपर का चंद्र बनाना है, या ये सर्प आकार की डंडी बनानी है, बाकी सब निकल अ ए ओ ये सब निकल जाएगा। अच्छा अच्छा, ये खाली आपको एक्सप्लेन करने के लिए बताया गया है। कृषा, ओके थैंक यू। अब ये कंजंक्ट्स आता है, जहां य और व, कंजंक्ट्स मींस अ कॉम्बिनेशन ऑफ टू अल्फाबेट, जहां दो अल्फाबेट मिलते हैं वो कंजंक्ट बनता है, एक य के साथ अगर मिलता है, जैसे हिंदी में अगर देखेंगे तो सियाही, संदन, व्यक्त, धान, मान, भव्य, ये दो जो जुड़े हुए वर्ड है य के साथ, ये कंजंक्ट बनता है, और इस कंजंक्ट में क्या होता है, यहां वॉवल बन जाता है। दिस इज टेक्निकल, ये खाली आपको थोड़ा सा समझने की जरूरत है, इसमें ज्यादा डिटेल की जरूरत नहीं है, वो आगे हम डिटेल में जाएंगे। यानी कंजंक्ट जो य के साथ बनता है उसमें य इज वॉवल, और जो व के साथ कंजंक्ट बनता है, जैसे भव्य, काव्य, द्वार, ज्वर, उसमें व वॉवल है। अब अगर कश्मीरी हम लिखेंगे य को कंजंक्ट बनाकर तो सक, सक मीन सैंड, तो स जो इसका आधा है दिस इज कॉन्सोनेंट, और य जो है दैट इज वॉवल, सक व्यनत। कैन एनीबडी रीड दिस? अगर आप ये समझे गए हो, च के नीचे डॉट है, दिस इज नाइन, दिस इज टाइन, एंड दिस इज पॉइंट, पुण्य है, वी कॉल इट पुण्य। और इसी तरह व के साथ जो है, व के साथ ये बनता है, जैसे भव्य है, काव्य है, द्वार है, तो पुण्य, खोर, शोक, वमेद। ये खाली आपको कंजंक्ट समझ के लिए है, जहां कंजंक्ट, जहां एक अल्फाबेट व के साथ मिलता है, एक अल्फाबेट य के साथ जोड़ना पड़ता है, जो वो कंजंक्ट बनता है। ओके? इसकी प्रैक्टिस में आगे मिलेगी, सिर्फ आपको ये याद रखना है कि कंजंक्ट में य वॉवल है, कंजंक्ट में व वॉवल है। ओके? जो ये आपने इंग्लिश में लिखा है, जैसे हाँ हिंदी में लिखा है, फिर कश्मीरी में, हाँ जी, ये चाहे मेरे को मीनिंग ना, अब इसकी आवाज कैसे है? जैसे आप बेट इंग्लिश में बोलते हैं तो ई की आवाज कैसी है? Okay. जैसा वेस्ट बोलते हैं, मैन बोलते हैं, रेस्ट बोलते हैं, डेंट बोलते हैं, right. तो आवाज, क्योंकि यहाँ हमें इंग्लिश की एक आवाज हमारी समझ में आई जो इससे मिलती जुलती है, बाकी आवाजें नहीं मिलती हैं, तो वहां हम मजबूर हैं, वहां कुछ नहीं कर सकते, वी कैनॉट टेल यू एनीथिंग। और जो ये आपने नाइन लिखा है, तो ये आई आपने ऊपर लिखा है? हाँ, आई मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि अगर इसको हिंदी में लिखेंगे, आधा न और य,
आधा न और यो, तो यो पूरा नहीं पढ़ना है, नान तो यो पूरा नहीं पढ़ना, इसलिए हमने इसको सुपरस्क्रिप्ट किया है आई को। पर नान में तो यो लंबा खींचते हम, नान खींचते हैं तो नान्य नहीं बोलते हैं। ये खाली अदरवाइज इट वुड हैव बीन नानाई, नानाई तो नहीं है, नान है। ये एक्सप्लेन करने के लिए है कि लास्ट वर्ड, इसकी प्रैक्टिस हमें आगे हो जाएगी, ये खाली आप एक नजर से देख लीजिए, इसकी आगे हमें बहुत प्रैक्टिस हो जाएगी तो तभी आप करेक्ट समझेंगे इसको कैसे कर रहे। ये इसीलिए ये आई हमने यहाँ, हमने वाई नहीं जोड़ा है इसके साथ, आई जोड़ा है सुपर स्क्रिप्ट, सो दैट यू कैन रीड इट पूंग। ओके रोमन का जो शेख है सर, वो मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन हुआ है, तो आप समझा सकते हैं? ये वाला, हाँ ये वाले, दिस इज पुण्य, पुण्य पुण्य मीन्स पुण्य। ओके ओके, प जैसे हिंदी में यहाँ है आधा प और व, ठीक है? ओके सर। ऐसे यहाँ है, ये जो इसके ऊपर टोपी है, दिस इज व पुण्य, जैसे ये आवाज है उस आवाज के लिए है। अब जो रोमन में खाली सीख रहे हैं तो उनके लिए ये थोड़ा है, तो दो मिनट बाकी लोग पानी वानी पी लें, जो रोमन में खाली सीखना चाहते हैं उनके लिए है ये, वो जरा ध्यान दें, क्योंकि देवनागरी इजियर टू अंडरस्टैंड है, रोमन थोड़ा मुश्किल है। मुश्किल डिसेंस के रोमन में ये अल्फाबेट है, ये नए हैं और इसमें डायरेक्टिकल मार्क्स बहुत हैं, तो लोगों को समझने में थोड़ी दिक्कत होती है, इसलिए उनको समझाने के लिए। For those learning with Roman alphabet, consonants in English alphabet, consonants shown in red are not part of Roman Kashmiri alphabet. ये आप ध्यान रखिए, जो red में यहाँ आएंगे वो Kashmiri alphabet का part नहीं है। अब B, ये consonants हैं, B और C is not part of Kashmiri alphabet. Because we write ch with ch and ch with chh, okay, we don't use c. D, then we don't have f. In place of f, we use ph. G, h, j, k, l, m, n, p. We don't use q. In place of q, we use k. R, s, t, u, w. X, we don't have X, we have Y, we have Z. Then we have additional consonants in Roman Kashmiri alphabet. So additional consonants kya hai? Ch ki jagah CH. Ch ki jagah CHH. D ki jagah D ke niche dot hai. Kh ki jagah KH hai. Ph ki jagah PH hai. Sh ki jagah SH hai. ट की जगह टी के नीचे डॉट है, ठ की जगह टी के नीचे डॉट और एच, थ की जगह टी एच, स की जगह टी एस, छ की जगह टी एस एच, श की जगह एस एच एंड त्र की जगह टी आर। इसकी भी आपको, इसकी आपको प्रैक्टिस हो जाएगी जब हम आगे चलेंगे, तो ये भी प्रैक्टिस में आ जाएगा। ये खाली आपके समझने के लिए है कि हम कॉन्सोनेंट्स रोमन में कैसे यूज करेंगे। इज दैट ओके? अगर टी में डॉट नहीं है तो इट इज त, अगर डॉट है तो इट इज ट, टी डॉट एच है तो ठ है, अगर टी एच है तो थ है। इज दैट ओके? अगर टी एस है तो स है, अगर टी एस एच है तो स है। ओके मास्टर जी, एक क्वेश्चन पूछना था, इसमें एस एच रिपीट हुआ है तो हाँ जी, साउंड्स अलग हैं। SH कहाँ पर रिपीट हुआ है? अच्छा ये, हाँ दो बार हुआ, वो गलती से हुआ होगा, दो बार हुआ है। This only one, SH only one, वो गलती से दो जगह हुआ। ओके? मारा सर मेरे ये इंग्लिश अल्फाबेट से ना तो यहाँ वाले
یس وزول چھو وزول چھو کوشش مز وا کرنے استعمال کی نہ مام جیسے یہ چھنا اے یو لکھمتی کیا مطلب تم یہ چھن نہیں نہیں بتائیں وزول جدار کانسوننٹ بتائیں یہ کانسوننٹ ہے وہ واول الگ واول ہم نے اوپر پڑھے نا कोई बात नहीं मुझे भी कंफ्यूज देखो मैंने दो बार ये किसने पॉइंट आउट किया सुरुचि ने किसने हाँ जी मैंने सुरुचि हाँ थैंक यू इसका मतलब आप समझ रहे हैं गुड सर सर हाँ जी हेलो सर ये आपने ऊपर लिखा था कि आपका ऑडियो ऑडियो अगर कोमेंट होगा तो फिर वो कैसे आपका ऑडियो बराबर नहीं है शोर आ रहा है उसमें आपका ऑडियो बराबर नहीं है शोर आ रहा है उसमें फिर से बताएंगे सर अभी ठीक है हाँ बोलिए ऊपर आपने पॉइंट लिखा था तो पॉइंट को फिर कैसे लिखेंगे किसमें पॉइंट मतलब वाटर अगर हाँ पॉइंट को कैसे लिखेंगे कैसे हिंदी में हिंदी में कैसे लिखेंगे बिकॉज पॉइंट में दिया गया स्पेशल वॉवल हाँ जी सर प ओ आधा न और य उसमें हिंदी के सब है कोई स्पेशल कश्मीरी वॉवल में नहीं है यहाँ यहाँ इसमें भी कोई कश्मीरी स्पेशल वॉवल नहीं ये सब हिंदी के वॉवल हैं ये सिर्फ आपको कंजंक्ट समझाने के लिए लिखा गया है जो स्पेशल कश्मीरी वॉवल्स हैं वो यही है जो हमने छह आपको बताए यू से सी पॉइंट नीच वन अथ मेंशन वर्ड साउंडी इवन हाँ यू से पॉइंट नीच ना वन अथ पॉइंट नीच ठीक तो उसमें वर्ड की साउंड आती नहीं है क्यों वो आधा आधा प आधा प और वो तो आती है ना पॉइंट नीच प ओ न य स्वक कैसे लिखेंगे स्वक स ओ क कैसे लिखेंगे स ओ क नो आधा स वो क आधा स और ख शोर आ रहा है किसी का ऑडियो ये देखे स्याही कैसे लिखते हैं आधा स य आ ह ई स्याही ये संदन और ये वर्ड जब यूज करेंगे तो भावी ये कावी मगर ये हिंदी वर्ड्स है ना हाँ तो हिंदी इसमें जो कंजंक्ट है उस सेम टू सेम कश्मीरी में भी आता है मगर कश्मीरी में हम जैसे पॉइंट बोलते हैं ना पॉइंट इज अलग एंड पॉइंट इज अलग पॉइंट इज अलग एंड पॉइंट इज अलग पॉइंट ने जो बोलते हैं उसमें वो की आवाज नहीं आती है ना आती है वो आप लिप मूवमेंट में आ जाती है पॉइंट की आवाज है उसमें अगर पॉइंट बोलेंगे तो वो की आवाज नहीं है ठीक है ये आगे हम जब प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी समझ में आएगा कोई बात नहीं है आप अगर यहाँ समझते हैं कि आवाज नहीं आ रही तो आपको आगे ही लगेगा कि वो आवाज कैसे आती है पोन इज डिफरेंट एंड पोन इज डिफरेंट इसमें आधा प और वो जैसे हम सोक अगर लिखेंगे तो आधा स व और ख लिखेंगे सोक दुख आधा द व और ख दुख मुख आधा म व और क मुख ओके यस सर तो हम यहां पर थे अब हम आते हैं अब हम जो हमने स्पेशल वॉवल जो ऑलरेडी वॉवल्स हिंदी में या इंग्लिश में है वो तो हमें मालूम है वी कैन यूज देम वी डोंट नीड एनी प्रैक्टिस फॉर देम अभी हम यहां जो कश्मीरी के वॉवल्स हैं एस्पेशली जो स्पेशल वॉवल्स हैं एंड इंक्लूडिंग अ बेसिक उसकी हम प्रैक्टिस करेंगे नाउ
अगर पहला वर्ड है तो इसकी आवाज है, अगर बीच में आता है तो उसकी आवाज नहीं है। जैसे अभी ये यहां लिखा है अरम, ए आर ए एम अरम, पहला ए पढ़ा जाता है, दूसरा ए नहीं पढ़ा जाता, इज दैट ओके? ऐसा हिंदी में है, हिंदी में भी अख अ ख अख, हिंदी में भी अ बिल्ट इन हर एक अल्फाबेट के साथ है, लेकिन अगर पहले अ हो तो पढ़ा जाता है और बीच में जो बिल्ट इन वो नहीं पढ़ा जाता है। तो कैन समबडी रीड दिस, जो देवनागरी पढ़ने वाला हो, दिस इज प्योर हिंदी, इसमें अभी स्पेशल वॉवल कोई आया नहीं। Please raise your hand and Mrinali will tell you किसको बताना है। अक जी, अक हाँ, what is this? अत अत, what is this? अकड अकड, good good, second one, next अज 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 अरम अरम अगर अगर मृणालिनी, आई थिंक वी you should mute everybody and then you should unmute once I have put everybody on mute, so I'll ask Vihan to unmute and read. One, yes, कर, पन, बनव, तरव, सरव, वशव। ओके ओके, आस्क समबडी एल्स। नाउ आई विल आस्क रुशल। आक मास्टर जी कैसे? मास्टर जी चुम म्यूट पर। तो ये करी मारा मास्टर जी पान और पान अनम्यूट। नहीं मेरे ख्याल से वो बाहर है, म्यूट नहीं है, बाहर है। नहीं हाँ यार, पर मैंने सबको म्यूट किया ना तो उनका भी म्यूट हो गया, उनको खुद ही अनम्यूट करना पड़ेगा। पापा मृणालिनी, मैं उनको बोल दूं फोन करके? हाँ बोल दो। जरूर मैं करती हूँ, करती हूँ। मारा बुपारा, मैं अभी किसी और के कंट्रोल में है। चलो, आई डोंट नो, समबडी इज प्लेइंग विद दिस, आई डोंट नो, आई डोंट नो। अभी आ रही है आवाज? हां सर, पार्टिसिपेंट एनोटेशन बंद करना होगा उसके लिए। यस, नहीं कोई बीच में एक विंडो भी आ रहा है, आई डोंट नो ये हाउ डज दिस हैपन, दिस हैपनिंग फॉर द फर्स्ट टाइम, आई डोंट नो। एंड टेक्निकली आई एम नॉट दैट साउंड। यू कैन डू वन थिंग, यू कैन रीस्टार्ट दिस सेशन एंड डोंट गिव एनी परमिशन टू एनीबॉडी। आगे के लिए याद रखेंगे। यस माशी जी, ये अटेंशन लिखी थी सरव, सरव सरव सरव, आप सर्व भी बोल सकते हैं बट रियल वर्ड सरव सरव। वशफ, वशफ क्या गो? वशफ, वशफ गो गलती गसनी, मश मश मशित करित मेगा वशफ, मे वास यम सु नाव हुर बिहो तुम सु नाव, वो तो मशित होता है ना, मशित ना, मशित गो मशित गोम याद ही छुबने पेवान। वशफ गो गलती से कुछ के बदले में कुछ बोल देना। अच्छा, एनीवे anyway, इसका मीनिंग के साथ इतना ताल्लुक नहीं जितना पढ़ने के साथ ताल्लुक है। वी वांट यू टू रीड इट,
तो इसलिए मीनिंग पर मीनिंग यहाँ सिर्फ आपके समझने के लिए दिया गया है कि वर्ड क्या है, बट लेकिन हमारा स्ट्रेस जो है वो पढ़ने के साथ है, अभी हमें पढ़ना है आगे आपको। اگر سون آسہ لیکھن سہ کتھ پٲٹھۍ لیکھو اگر سون آسہ لیکھن آدا سو اور نہ سون ہاں سون سون اچھا اب پوائنٹ میں یہ ہے کہ پیچھے یہ بھی ہے ادروائز سیم ہے چلے نیکسٹ سون سون چلیے چلے کون پڑھے گا یہ سر میں ریڈ کروں ہمارا بوس فرحان روشل ہاں روشل آپ پڑھیے پڑھیے رومن والا آک ہاں آت اکڑ ہاں آز کر ارم اگر نیکسٹ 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 اٹل دوسرا کوئی ودیا آپ انگلش میں پڑھنا چاہتے ہیں آئی ایم فائن وتھ بوتھ اوکے ابھی تو رومن میں پڑھیے اچھا اٹل اچھا ہاں جی امر ہاں جی اثر عرب گڈ نیکسٹ کوئی دوسرا میناکشی جی آپ انگلش میں پڑھنا چاہتے ہیں हेलो हाँ जी आर यू ओके अनमर पढ़िए थ्योरी मारे अफल अफल यहाँ यहाँ जहाँ मेरा कर्सर है वहाँ कर्सर व्हिच इज फोन पे एक्चुअली अटैच्ड अच्छा थ्योरी वन मारे ये पे है कहते छुप पा रहा हूँ ये वाला वन हाँ वन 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 हाँ बनियो सरियो بنو اینڈ سرو کہاں ہے بناؤ سراو اچھا ول بیکم بناؤ سراو ہاں یہ ادھر بناؤ سراو پتہ اچھا یہ تے تھے تارو ہاں دشپ وشپ ہاں وشپ یس وشپ وشپ اوکے اوکے Then we go to using A. A is now, this is, who will read it? A ki awaaz mein, dekhe, A ke upar jo Roman hai, A ke upar wo lambi aakar ki dandi hai. Jo left se right ko slope karti hai, this is longer awaaz. Ab Devanagari mein koon padega? Devanagari mein, Vihan, aap Devanagari mein padna chahte hai? Haan ji. Sir, Sanchi. Haan ji. विहान का हाथ यहाँ पे है विहान has raised his hand are you okay to read विहान yes हाँ पढ़िए देवनागरी में हाँ मैं पढ़ सकता हूँ जी पढ़ो आराम हाँ आराम आफत हाँ आफत नहीं कहाँ पढ़ रहे हैं आप वही ठीक है आफत हाँ ठीक है आफत है हाँ ये आश हाँ आन हाँ आम आम नेक्स्ट वन कोई दूसरा मेहा एंड मेधा आब हाँ जी आदत आदत हाँ बादाम गुड काज काज रात रात वान वान رومن میں کون پڑھے گا آپ رومن میں پڑھنا چاہیں گے ہاں جی میم
आराम हाँ आफत आफत आँख आश आन ये यहाँ आम यहाँ आँख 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 हाँ आश आश आन आन आम आम नेक्स्ट वन सेकंड आप नहीं नहीं कोई दूसरा पड़ेगा शीता शर्मा या अब आदत बदाम हाँ जी फिर से पढ़ेंगे अब नहीं है ए के ऊपर लंबी मात्रा है अब अब अगर वो मात्रा नहीं होती तो देन दिस वाज अब इसका बहुत ध्यान रखना है आपको जो मात्राएं हैं वो आपको बहुत गौर से देखना है और समझना है दिस इज अब व्हाट इज दिस आदत दिस इज आदत क्योंकि ये दूसरा ए जो है इसके ऊपर कोई मात्रा नहीं है सो दिस इज आदत एंड व्हाट इज दिस बादम बादाम बादम नहीं यहाँ भी ए के ऊपर मात्रा है यहाँ भी मात्रा है बादाम बादाम लंबा है या सो सॉरी यस दिस काज काज यस रात रात यस वान वान यस कोई दूसरा पढ़ेगा यश राज जी कार कार कान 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 नहीं कान शाफ यस अभी ये मात्राएं जो है आपको बहुत जबरदस्त याद रखनी है और इसमें कोई गलती नहीं होनी क्योंकि आप गलती करेंगे तो पूरा वर्ड बदल जाएगा और उसका मीनिंग बदल जाएगा सर एक डाउट था हाँ इसको फ पढ़ेंगे या फ पढ़ेंगे किसको सर मैं पीएच को एफ को फ को पीएच को फ पढ़ेंगे फ नहीं पढ़ेंगे ओके अब देखिये यहाँ दिस इज वन ए के ऊपर मात्रा है अगर आप ये मात्रा की गलती करेंगे दिस विल बिकम वन वन मीन्स फॉरेस्ट वन मीन्स शॉप आप समझ रहे हैं अगर आप छोटी सी भी गलती करेंगे अब यहाँ ए के ऊपर मात्रा है दिस इज आख आख मीन्स मार्क अगर ये मात्रा ना हो तो दिस अख अख मीन्स वन यही मात्राएं जो पुराना हमारे पास जो शारदा की लिपि है उसमें ये स्पेशल मात्राएं नहीं थी तो नतीजा क्या हुआ कि बहुत सारा लिखा हुआ है जो डिसिफर नहीं कर सकते एग्जैक्टली उन्होंने क्या लिखा था वो नहीं पढ़ सकते लेट अस बी हमें ये जो ये मात्राएं हैं ये बहुत ही याद रखनी है और ये मात्राएं अभी अल्फाबेट जब हम कर रहे हैं जो प्राइमर कर रहे हैं उसी में याद करना है अगर आगे जाकर भी आपको याद नहीं होगा तो हम आगे नहीं आ पाएंगे हम फिर से अटक जाएंगे एंड देन वी कैन नॉट कम बैक टू प्राइमर यू अंडरस्टैंड यू से पीएच वन तो ही वन व्हिच फ पर एंड फ हां हां ठीक इट मारा चा क्वेश्चन अनीता जी हां अदर वन रीड्स इन हिंदी और रोमन और द प्रोनंसिएशन ऑफ द वर्ड वुड सेम सेम क्योंकि रोमन में जो हमने वॉवल लगाए हैं वो देवनागरी को देखकर ही लगाए हैं जो आवाज उसमें है उसी आवाज को रिप्रेजेंट करने के लिए हमने रोमन का वॉवल सिलेक्ट किया है इज दैट ओके यस थैंक यू मेक सेंस थैंक यू इसमें कुछ ऐसा नहीं है अगर आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों आता है रीड बोथ बेसिकली yep. देवनागरी में पढ़ना इजियर है हमने रोमन क्यों किया है क्योंकि बहुत सारे अभी वेस्टर्न अरब कंट्रीज में हिंदी नहीं पढ़ते हैं तो उनको जी. हमें रोमन में सिखाना पड़ा है जी बिल्कुल बिल्कुल और हिंदी में वो सारे वोवल्स कवर नहीं हो रहे हैं जी सर लेकिन शाफ देवनागरी में हम शाफ बोल रहे हैं हाँ. और रोमन में शाफ को शाफ कर रहे हैं बोल रहे हैं पीएच को पह बोल रहे हैं हाँ फो इज पी एच फो इज नॉट एफ बिकॉज देयर इज नो एफ इन कश्मीरी लैंग्वेज ओके सो हाउ टू रीड शाफ इन देवनागरी शाफ सो इट्स फ यस फो इज पी एच इट इज नॉट एफ
okay. But one thing you have to remember, there are words which we get from Persian or Arabic. जहां पर एफ है, एफ है या क्यू है, उसको उसी तरीके से भी पढ़ सकते हैं. दैट विल नॉट बी रॉन्ग. यानी यहां पर हमने एस एच ए लंबा ए और पी एच लिखा. मान लीजिए अगर ये पर्शियन वर्ड होता था, वी कुड राइट एस एच ए एफ, दैट विल ऑल्सो बी करेक्ट. लेकिन जहां तक कश्मीर में लिखने की अंडरस्टैंडिंग है, एफ वॉज नॉट, एफ इज नॉट देयर इन कश्मीरी, देयर इज पी एच. ओके मास्टर जी, अब हमारा बना ये था नाटशाल आशित, फ इज पार्ट ऑफ कश्मीरी अल्फाबेट इन देवनागरी स्क्रिप्ट. हाँ, ये हमारा है एम को ही मिसकंसेप्शन घूमने. नहीं नहीं, फ इज फ तो हिंदी में भी है ना, इसका कश्मीरी से कोई ताल्लुक नहीं है. ये हिंदी में भी है, बट फ इज पी एच. सर जस्ट कैन आई से समथिंग? यस. इन हिंदी यू से फ, इट्स फल, फूल. हाँ हाँ, सो दिस इज नॉट फ, शाफ नहीं है वो, शाफ आई मीन इट्स नहीं शा, नहीं शाफ को, शाफ जो पढ़ने पढ़ने का तर, शाफ को भी हम शाफ पढ़ते हैं. हाँ, मतलब हिंदी या में फाल, या फाल हिंदी पढ़ते में, हिंदी में फ नहीं है, फ है ना हिंदी में, फ है. I think it depends on a dot. अगर फ के नीचे डॉट हो तो वो फ बन जाता है, अदरवाइज इट्स फ. It depends on a dot under the फ. No. In Hindi, the word, the letter, the sound of this particular letter is फ. It's फल, फूल. It's not फल. It's not लेकिन food. लेकिन you have like a Hindi word faltu, you don't say faltu, and then you've got another is, Urdu that word fizul. That is because these the Urdu has come into it or whatever, you know, the nostalgic. Fizul is fur, so it can be pronounced as fur as well and fur both. Yeah, but ideally, if you are saying fur, then you should put a dot under fur. Okay. But the actual Devanagari does not have fur. Fur is not there. It's phal, food. To my end, that is what I have understood, but I may be wrong. I don't know. But like, I may be wrong. So maybe that is why the confusion between phal and phal. This is a, ये बहुत ये रिसर्च वाला क्वेश्चन है. अभी हम अगर उन्होंने आपको बताया, अगर हम क के नीचे डॉट लगाते हैं इट बिकम्स काफ, फ के नीचे डॉट लगाते हैं इट बिकम्स फे, और ऐसे ही होता है. लेकिन हाउ डज इट मैटर, हम बोलने में जब बोलते हैं फाल बोलते हैं या फाल बोलते हैं, इट डजंट मैटर. बट बेसिकली फ जो हिंदी है, इट इज कॉम्बिनेशन ऑफ पी एंड एच, दिस इज नॉट एफ, बिकॉज एफ इज नॉट इन कश्मीरी लैंग्वेज में एफ नहीं है, तो वी गेट पी एच. अब आप फल बोले या फल बोलिए, वो तो बाद में, वो तो रिसर्च की बात है. लेकिन अगर जो हम प्रिलिमिनरी सीख रहे हैं उसमें वी कैन कॉल इट फल बोले या फल बोले, डजंट मैटर. सर राइट, सर राइट, सर. नाउ यू नो जो प्रोनाउंसिएशन की बात है, अभी एक वर्ड है मान लिया काफ, काफिया पर्शियन वर्ड है, ये काफ से है, यानी क के नीचे डॉट है, जैसा अनिता जी ने बताया अभी आपको, क के नीचे डॉट है. और जब हम उसको पढ़ते हैं, प्रोनाउंस करते हैं, करेक्ट अगर प्रोनाउंस कर लो, जिसे का, काफिया, यानी गले से आवाज, क की आवाज आएगी. और अगर क हो, काफ नहीं क हो, तो काफिया. लेकिन वो प्रोनाउंसिएशन जो है वो डिफरेंट है उसमें, लेकिन ब्रॉडली जो हम बोलते हैं वो सही है, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता आप काफिया बोलते हैं या काफिया बोलते हैं, आप फर्क बोलते हैं या फर्क बोलते हैं, इट डजंट मैटर. विहान उर्दू अगर बोल रहा हो तो उर्दू में ये प्रोनाउंसिएशन बहुत मैटर करती है, बिकॉज एक पर्शियन प्रोनाउंसिएशन और दूसरी है उर्दू प्रोनाउंसिएशन या हमारी लोकल, उसमें ये बहुत फर्क पड़ता है.
अगर आप देखेंगे जो कविता वगैरह शायर वगैरह गाते हैं वो परफेक्ट प्रोनाउंसिएशन करते हैं उसका, तो जो हमें उतना ये मतलब उतना डीप जाने की जरूरत नहीं है हमें. इज दैट ओके? PDF of lessons will also be posted on WhatsApp groups. Please take printouts and maintain a file. Now assignment क्या है आज का? Write above word, जो अ और आ के words हैं ऊपर. Write above words on a fair notebook with your name and place written on top. Take a photo. Now read the words loudly. Record audio, video and post pages and the video on this number. Please don't post any assignment on your WhatsApp group. Tell us your name, age and place of residence in the video also. जो आप पेज लिखेंगे फोटो लेंगे उसमें भी आपका ऊपर नेम एज एंड प्लेस होना चाहिए और जो वीडियो बताएंगे ताकि मिक्स ना हो जाए. Those who have already attended our previous classes and are here for revision need not send us their assignment for this lesson. जो पहले जिन्होंने क्लास अटेंड किया उनको ये लेसन भेजने की जरूरत नहीं है. Is that clear? Yes, sir. और हमें वो ट्रांसलेशन नहीं पढ़ना ना इसके साथ ऑडियो या वीडियो में. नहीं पढ़ना आपको, मैं आपको फिर से बताता हूँ. एक मिनट मैं आपको फिर से बताता हूँ. आपको आपको ये लिखना है अख, भले आप देवनागरी में लिखें या रोमन में लिखें अख, ये इंग्लिश नहीं लिखना है आपको. और इन दोनों में से भी आपको एक ही लिखना है, या तो देवनागरी में लिखिए या रोमन में लिखिए. अख अकड़ जो इंग्लिश है वो नहीं लिखना है. और यही बाद में पढ़ना भी है अक अत अकड़, जैसे हमने यहां पढ़ा क्लास में, ऐसे आपको पढ़कर एक वीडियो या ऑडियो रिकॉर्ड करना है. ठीक है? ओके मास्टर जी, अक सवाल चुप सुन. हाँ जी सर. सो यही वर्ड्स लिखना है, मतलब ये जो वर्ड्स लिखे हैं यूजिंग अ एंड यूजिंग आ, यही वर्ड्स लिखने हैं. ओके सर, समझ में. थैंक यू. मारा यत बस लिखित रात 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 छ मतलब नाइट. हां मगर कोशर पे क्या यस्टरडे क्या छ दपान रात छ दपान क्या छ स्पेलिंग तातिश बना रात तातिश बना रात सेम स्पेलिंग. यस यस सेम सेम सेम. Any questions? जी नहीं मास्टर. मास्टर जी मेरे पास एक क्वेश्चन था. हाँ जी. हम पानी को वाटर को हम आप भी बोलते हैं और प्योन भी बोलते हैं क्या? आप भी बोलते हैं, पर्शियन वर्ड आप है और दूसरा वर्ड पोन है. मतलब कश्मीरी में दोनों बोलते हैं, मुसलमान ज्यादा आप बोलते हैं और कश्मीरी ज्यादा पोन बोलते हैं. असाइनमेंट ड्यू कब है पूछ रहे हैं? बुधवार वेडनेसडे. नेक्स्ट सेशन कब होगा? After one week, next Saturday. Yes, sir. Sir, जो हमें recording भेजनी है, वो सिर्फ audio होनी चाहिए या audio and video होनी चाहिए? एक photo भेजना, आपने जो लिखा है page पर उसका photo भेजना है और recording भेजनी है आपके voice की, पढ़कर. group में नहीं भेजना. group में नहीं भेजना है, वो जहाँ जो वहाँ पर दिया होगा number उस पर भेजना है. वो जो number दिया होगा. वो आप WhatsApp पे post करेंगे ना भी ये? सवाल कुसुम मतलब क्या?
कोसुम कोसुम जो कोसम. ये ग्रुप का नाम है ना कोसुम कोसम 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 एक नेम ऑफ फ्लावर है कोसम इज अ फ्लावर लेकिन ये बेसिकली कोश और समन बल का शॉर्ट किया गया है कोशर का को और समन बल का सम बट कोसम इज अ फ्लावर ने हाथ खड़ा करा मास्टर जी तिमन मास के सुन हाँ जी आदित्य आप अनम्यूट करके बोलिए मास्टर जी एक क्वेश्चन था जैसे हिंदी में एक और वर्ड होता है हम लोग ड के नीचे डॉट लगाते हैं तो ड हम लोग यहाँ यूज करेंगे या नहीं या फिर अकड़ पढ़ेंगे हम लोग अकड़ पढ़ेंगे हम लोग अकड़ पढ़ेंगे अकड़ पढ़ेंगे डॉट वाला ये ड नहीं है ड है ओके और ड के नीचे हिंदी में हम लोग एक डॉट लगाते हैं हाँ लाइक पकड़ तो वो यूज नहीं करना है ना सिंपल हाँ, अभी तो नहीं करना है अभी नहीं करना है ओके. अभी करने की जरूरत जब हम सीख रहे हैं अभी करने की जरूरत नहीं है वसुधा जी ने हाथ खड़ा किया है ओके शी हैज लोअर यस आई हैव अ क्वेश्चन यस जी बोलिए सर डोंट प्रोनंसिएशन एंड एक्सेंट्स चेंज इन कश्मीर फ्रॉम डिपेंडिंग ऑन द लोकेशन लाइक साउथ कश्मीरीज हैव अ डिफरेंट एक्सेंट एंड अ डिफरेंट प्रोनंसिएशन सो कैन वी कॉल अ टिपिकल प्रोनंसिएशन एंटायरली करेक्ट देन नहीं नहीं प्रोनाउंसिएशन करेक्टली बिल्कुल टिपिकल जो है वो जगह जगह डिपेंड करती है लेकिन मेनली जब पढ़ाते हैं तो हम वही पढ़ाते हैं जो श्रीनगर में पढ़ाया जाता है जो श्रीनगर में सिटी में यूज करते हैं लोग प्रोनाउंसिएशन वही पढ़ाते हैं